So before beginning, I want to just let you know that this video lecture is being recorded. If you have any problem with that, let me know now. What I'm going to do, I'm going to record this particular lecture and I'm going to post that recording on our Google Classroom so that you can access this particular lecture later on as well. Is it okay with everybody? Okay. So all the lectures will be recorded. Henceforward, whatever discussion, whatever lecture we are going to take, all those lectures I'm going to record and I'm going to post those on our Google Classroom for your reference. Fine. If we are good to go, then let's begin with our discussion. So we are going to discuss about what is statistical mechanics. As the name suggests, this comes. There are two parts to this particular thing. The first part is statistical and second part is mechanic. So we are going to combine what is known as statistics and we are going to combine it with mechanics. So this mechanics could be classical mechanics or quantum mechanics. So if I am going to combine statistics with classical mechanics, it is known as classical statistical mechanics. And if I am going to combine this with quantum mechanics, then I am going to get quantum statistical mechanics. So let's first discuss why we need to combine these two particular things. Suppose I have a very large room. Let's say this room is 10 meter by 10 meter in dimension. So in this room is filled with gases. Right? Now I want to analyze this particular behavior of these gases, ki what is going to happen after some time to each gas molecules, or what is going to happen after some time to this particular set of gases. Can I do that particular thing? So for that, how many gases will be there in this particular room? Number of gases molecules, can somebody tell me? Ballpark figure. So there will be approximately 10 to the power 23 molecules, more than that, gas molecules, right? So what I am trying to say over here is that we want to analyze this 10 to the power 23 gas molecules. Can somebody do that? For example, I want to see what is the position of each gas molecule at different point. Can I do that? So the assumption over here, I am assuming that the gas molecules that I am talking about, they are classical particle. This is the first assumption. So they follow classical mechanics. And as they follow classical mechanics, I can predict their position, energy, and all other property exactly for each molecule. So what does this mean? This means that if I know initial position and velocity, I can predict exactly what is going to happen after some time t. After some time t, what will be its velocity, what will be its position, and hence its energy, momentum, everything I can predict exactly, right? That's what you do in kinematics. In kinematics, what you do? In kinematics, if you know the initial values of position and velocities, you can know what will be the position and velocity after some time t. For example, you might have seen this, x is equal to x0 plus at square by 2. Ye equation dekha hai aapne kabhi? Kinematical equation. So you are predicting at after time t, mera position kya honga? जब मुझे पता है कि एट t इज इक्वल टू जीरो मेरा पोजीशन क्या था और उसके ऊपर कौन सी फोर्स एक्ट हो रही है,
राइट. सो क्लासिकली यू कैन प्रिडिक्ट और एग्जैक्टली वो कहां पे रहेगा, कैसे रहेगा, उसकी मोशन आपको पता है, राइट. दिस इज फॉर वन पार्टिकल, बट आई एम टॉकिंग अबाउट दीज मिनी पार्टिकल्स. व्हाट इज गोइंग टू हैपन, क्या होगा, एनी आइडियाज? It's very difficult. Even the most advanced computer cannot do these particular calculations. Right? Okay. So, we can do it. In principle, we can do it. But it's very difficult. So, we need something simpler approach. Right? So, even though this mechanics, using mechanics, we can find out about the future of particle. Even quantum mechanically, we can say what is the future, what is going to happen, how is it going to happen, we can tell. क्लासिकली तो बता ही सकते हैं, क्वांटम मैकेनिकली भी प्रोबेबिलिटी से हम बता सकते हैं कि उसकी प्रोबेबिलिटी क्या होगी, राइट. बट आई एम टॉकिंग अबाउट अ सिंगल पार्टिकल, राइट. व्हेन द नंबर ऑफ पार्टिकल्स आर वेरी वेरी लार्ज, इट बिकम्स मोर एंड मोर डिफिकल्ट टू प्रेडिक्ट द मोशन ऑफ ऑल द पार्टिकल्स. सो उसके लिए हमें कुछ ना कुछ सिंपल ही करना पड़ेगा. सो उसके लिए व्हाट आई एम गोइंग टू डू, वी आर गोइंग टू यूज Principles of statistics. What is statistics? Statistics में क्या करते हैं, जैसे हम classical mechanics में पहले अगर मुझे initial position पता है, initial momentum पता है, उसके ऊपर force क्या act हो रही है वो पता है, तो मैं उसके बाद में वो उसकी motion कैसे होंगी वो predict कर सकता हूँ. वैसे statistics में क्या करते हैं, a common behavior is predicted for a large number of population, right? So what does that mean? इसका मतलब ऐसा है कि अगर मेरे पास बहुत ज्यादा डेटा अवेलेबल है, बहुत ज्यादा पार्टिकल्स है फॉर एग्जाम्पल, तो मैं स्टैटिस्टिक्स के रूल्स यूज करके, स्टैटिस्टिक के प्रिंसिपल यूज करके मैं प्रेडिक्ट कर सकता हूं कि वो कैसे बिहेव करेंगे. सो इन अदर वर्ड आई कैन कंसिडर, if I apply statistical mechanics or statistical principles, then a large number of data or data or particles are treated as single particle, right? So, हमारा जो मेजर प्रॉब्लम था कि बहुत ज्यादा पार्टिकल्स है मेरे पास 10 to the power 23, उनको कैलकुलेट करना बहुत डिफिकल्ट है, तो स्टैटिस्टिक मैकेनिक्स क्या बोलेंगे, ओके अभी आपके 10 to the power 23 पार्टिकल नहीं है, मैं बताता हूँ कि 10 to the power 23 पार्टिकल को एक पार्टिकल कैसे ट्रीट करना है. एंड वंस यू नो दैट दिस इज अ सिंगल पार्टिकल, यू कैन इजीली अप्लाई द लॉज ऑफ मैकेनिक्स ऑन दैट पर्टिकुलर सिंगल पार्टिकल एंड यू कैन प्रेडिक्ट अबाउट द मोशन. You got this particular thing? Okay. So what this statistical mechanics is doing? It is combining principles of statistics and principles of mechanics, and then we are going to predict a behavior of large number of particles. So you know about what is the principles of mechanics. Classical mechanics भी होंगे तो आपने सीखा है कि वो कैसे behave करते हैं particle उसमें. क्वांटम मैकेनिक्स भी है तो आपको पता है कि उसमें पार्टिकल्स कैसे बिहेव करते हैं, तो उसके प्रिंसिपल आपको पता है, बट यू डोंट नो अबाउट द प्रिंसिपल्स ऑफ स्टैटिस्टिकल मैकेनिक्स. सो लेट्स टॉक अबाउट अ लिटिल बिट अबाउट स्टैटिस्टिकल मैकेनिक्स में क्या करते हैं, सॉरी स्टैटिस्टिक्स में क्या करते हैं, नॉट स्टैटिस्टिकल मैकेनिक्स, स्टैटिस्टिक्स में क्या करते हैं, एंड देन वी विल डिस्कस अबाउट कि उसको कंबाइन कैसे करना है. सो हमारा जो जॉब है इस पर्टिकुलर कोर्स का जॉब जो है वो स्टैटिस्टिक्स और मैकेनिक्स दोनों को कंबाइन करके प्रिडिक्शन कैसे करना है वो बताना है. गॉट इट? ओके. सो लेट्स सी, अगर आप मेरे पास स्टैटिस्टिक्स में क्या करते हैं कि मेरे पास बहुत ज्यादा बड़ा डेटा अवेलेबल है, सो अ लार्ज अमाउंट ऑफ डेटा इज अवेलेबल. सो व्हाट आई एम गोइंग टू डू, आई एम गोइंग टू एनालाइज दिस डेटा बाय यूजिंग प्रिंसिपल्स ऑफ स्टैटिस्टिक्स, एंड इन प्रिंसिपल्स ऑफ स्टैटिस्टिक्स आई एम गोइंग टू टॉक अबाउट प्रोबेबिलिटीज. एज एन एग्जाम्पल, सपोज कि मैंने कोई एक प्रोडक्ट लॉन्च किया है, तो मैं क्या करूंगा कि वो प्रोडक्ट मैंने लॉन्च किया है तो मेरे जनरल जो कस्टमर्स होंगे वो कस्टमर्स कौन होंगे वो अगर मुझे पता करना है,
तो मैं देखूंगा कि लोगों को क्या क्या चीजें पसंद है, तो मैं डेटा कलेक्ट करूंगा सबसे पहले, राइट। डेटा कलेक्ट करने के बाद उसको मैं एनालिसिस करूंगा कि कौन से लोग क्या क्या खरीदते हैं। सपोज कि मेरे पास वॉच है, तो मैं देखूंगा कि कौन से एज ग्रुप के लोग वॉच खरीद रहे हैं। सो आई माइट बी गेटिंग समथिंग लाइक दिस कि बिटवीन एज 0 to 10 पीपल डू नॉट यूज वॉचेस, सो नो वॉच। बिटवीन से 11 to 12 20% पीपल यूज वॉचेस। बिटवीन एज सॉरी यहाँ पे 20 कर देता हूँ, बिटवीन एज 20 to 50 अराउंड 60% पीपल यूज वॉचेस, एंड फ्रॉम एज 50 to 80 ओनली लेट्स से 10% और 20% पीपल यूजेस वॉचेस। नाउ दीज आर इन परसेंटेज, आई कैन ऑल्सो राइट दिस डेटा इन नंबर। सो दिस मे बी 1 million, दिस मे बी 100 million, दिस मे बी लेट्स से 10 million। ओके, दिस इज नंबर कितने लोगों के पास है। सो आई एम गोइंग टू गेट सम डेटा लाइक दिस, एंड नाउ आई एम गोइंग टू यूज दिस डेटा टू प्रेडिक्ट कि मेरे जो कस्टमर्स होंगे वो कौन होंगे। सो द प्रोबेबिलिटी दैट कि जो मैंने वॉच लॉन्च की है वो वॉच जो है वो 20 to 30 एज ग्रुप के लोग खरीदेंगे, उसका मैं प्रोबेबिलिटी क्या है वो फाइंड आउट करूंगा। सो इन स्टैटिस्टिक्स यू यूज प्रोबेबिलिटी, यू ऑल्सो यूज वट इज नोन एज एवरेजेस, यू ऑल्सो नोन वट इज नोन एज डेविएशन, डाइवर्जेंस एंड स्टैंडर्ड डेविएशन, राइट। सो ऑल दीज थिंग्स वी आर गोइंग टू यूज इन स्टैटिस्टिक मैकेनिक्स। सो यू नीड टू नो अबाउट वट आर दीज थिंग्स फर्स्ट इन ऑर्डर टू बी एबल टू अप्लाई दिस टू आवर मैकेनिक्स पार्ट। सो लेट्स टॉक अबाउट प्रोबेबिलिटी फर्स्ट। सो वट इज प्रोबेबिलिटी? सो प्रोबेबिलिटी इज अ साइंस ऑफ प्रिडिक्टिंग। क्या प्रेडिक्ट करना है, किसका प्रेडिक्ट करने का साइंस है? इट इज अ प्रेडिक्ट, इट प्रेडिक्ट चांस ऑफ समथिंग हैपनिंग। ओके, लेट मी एक्सप्लेन इट यूजिंग अ एग्जांपल। सपोज मेरे पास जो है, मेरे पास एक कॉइन है और उस कॉइन को मैं फ्लिप कर रहा हूं। फ्लिप करने के बाद मेरे पास क्या रहेगा, आइदर मुझे हेड मिलेगा या मुझे टेल मिलेगा, राइट। दीज आर द ओनली टू पॉसिबिलिटीज। सो हेड मिलने के चांसेस कितना है और टेल मिलने का चांसेस कितना है, दैट इज प्रिडिक्टेड यूजिंग प्रोबेबिलिटी। सो आई एम गोइंग टू आस्क अ क्वेश्चन समथिंग लाइक दैट, इफ आई टॉस अ कॉइन, what is the probability of getting a head, right? So मुझे पता है कि either मुझे head मिलेगा या tail मिलेगा, और अगर मैं बहुत ज्यादा experiment करता हूँ, let's say thousands of experiment, lakhs of experiment अगर मैं करता हूँ, तो मुझे ऐसा रहेगा कि number of heads जितनी बार आए हैं is equal to number of tails. So, जितनी बार हेड्स आए हैं उतनी बार ही मुझे टेल्स मिलेंगे। सो हेड्स आने की प्रोबेबिलिटी भी एंड टेल्स आने की प्रोबेबिलिटी दोनों सेम रहेंगी, सेम प्रोबेबिलिटी। एक कैसे बताऊंगा, कैसे कैलकुलेट करना है वो हम देखते हैं, प्रोबेबिलिटी कैसे इन अ मिनट हम देखते हैं, बट राइट नाउ दोनों की प्रोबेबिलिटी सेम रहेंगी। किसको सवाल पूछा किसी ने, किसी स्टूडेंट ने कि सोनू ने सर कहाँ पे मिलेंगे, आप यहाँ पे कॉलेज में हो और कॉलेज में किसी ने आपको सवाल पूछा, आप क्या बताएंगे? इन द कैबिन। मगर मैं कैबिन में रहूंगा ही क्या? आपको कैसे पता है कि मैं कैबिन में हूँ? आपने उसको प्रेडिक्ट किया है कि मैक्सिमम टाइम सर जो है वो केबिन में ही बैठते हैं, ओके, तो कैबिन में मिलने के चांसेस ज्यादा है। सो इसलिए आपने उसको बोल दिया कि जाओ कैबिन में देखो, कैबिन में मिल जाएंगे सर, राइट। सो इसका मतलब ऐसा है कि अगर मेरे किसी चीज की होने की प्रोबेबिलिटी अगर ज्यादा है, तो अगर मैं थाउजेंड्स ऑफ एक्सपेरिमेंट करूंगा तो उसमें मैक्सिमम टाइम वही इवेंट अकुर होगा,
बराबर है। सो अगर आप 1000 बार मुझे ढूंढते हुए आए, तो 1000 बार में से 900 टाइम मैं मेरे केबिन में ही आपको मिलूंगा। हो सकता है कि 100 टाइम में कहीं अलग जगह पे मिलूंगा, राइट? बट द मैक्सिमम प्रोबेबिलिटी ऑफ मी इज एट माई ऑफ मी बींग अवेलेबल इज इन माई केबिन, राइट? सो प्रोबेबिलिटी, हमें क्या करना है कि हमें देखना है कि एक पर्टिकुलर इवेंट का किसके लिए प्रोबेबिलिटी ज्यादा है, वो हमें देखना है। सो दिस इज व्हाट स्टैटिस्टिक मैकेनिक्स डू, कि वो देखता है कि किस चीज की प्रोबेबिलिटी सबसे ज्यादा है, एंड जिसकी प्रोबेबिलिटी ज्यादा होंगी वो बोलता है कि यही मेरी, दिस इज गोइंग टू हैपन। दूसरा कोई नहीं होगा, यही चीज होंगी, ऐसा वो बोलता है। इसका मतलब ऐसा है क्या कि दूसरा कोई चीज होगा ही नहीं? नहीं, हो सकता है, हो सकता है, मगर उसके चांसेस बहुत ज्यादा है। एक्सपेरिमेंट करते वक्त हम कैसे करेंगे इसको? एक्सपेरिमेंट करते वक्त मैं ऐसा करूंगा क्या कि मेरे पास एक सिस्टम है जिसमें 1000 नंबर ऑफ पार्टिकल्स है और 10^23 पार्टिकल्स है, तो उसके ऊपर मैं एक्सपेरिमेंट करूंगा कि हर एक पार्टिकल का पोजिशन कहाँ पे है। एक एक्सपेरिमेंट कर दिया मैंने, बस हो गया, खत्म हो गया। और उसके बेस तो मैं क्या क्या प्रोबेबिलिटी कैलकुलेशन करूंगा। ऐसा है क्या? ऐसा करेंगे क्या हम कुछ, कि मैं एक ही सिस्टम ले रहा हूं जिसमें 10^23 पार्टिकल्स है और उसके ऊपर मैं देखूंगा कि एक पार्टिकल का पोजीशन क्या है, दूसरे पार्टिकल का पोजीशन क्या है, तीसरे पार्टिकल का पोजीशन क्या है, और उसके बाद में मैं देखूंगा कि मैक्सिमम प्रोबेबिलिटी पोजिशन के लिए कौन सी है, एंड दैट इज माई प्रोबेबिलिटी। ऐसा करूंगा क्या मैं? नहीं, हम ऐसा नहीं करने वाले। वट वी आर गोइंग टू डू, वी आर गोइंग टू डिजाइन आइडेंटिकल सिस्टम्स। हर एक सिस्टम जिसके हर एक प्रॉपर्टी सेम है, नंबर ऑफ पार्टिकल उतने ही है, टाइप्स ऑफ पार्टिकल उतने ही है, ऐसे में बहुत ज्यादा लार्ज नंबर ऑफ सिस्टम्स में कंसिडर करूंगा, राइट? उन लार्ज नंबर ऑफ सिस्टम पे मैं एक्सपेरिमेंट करूंगा, इस सिस्टम पे एक्सपेरिमेंट करूंगा, इस सिस्टम पे एक्सपेरिमेंट करूंगा, इस सिस्टम पे एक्सपेरिमेंट करूंगा, सेम एक्सपेरिमेंट और सेम एक्सपेरिमेंट करूंगा, और वो एक्सपेरिमेंट में क्या कब करूंगा, सेम टाइम में करूंगा, साइमल्टेनियसली। अभी इन एक्सपेरिमेंट के जो आउटकम होंगे उनके ऊपर मैं प्रोबेबिलिटी और स्टैटिस्टिक के रूल अप्लाई करूंगा। समझ में आ रहा है आपको? हाँ, तो मैं एक सिंगल सिस्टम पे कभी भी एक्सपेरिमेंट नहीं करूंगा। अगर मैं स्टैटिस्टिक यूज कर रहा हूं तो एक सिंगल सिस्टम नहीं यूज करने वाला हूं, मैं बहुत ज्यादा सिस्टम्स यूज करने वाला हूँ, आइडेंटिकल सिस्टम, उनके ऊपर एक्सपेरिमेंट करूंगा और जो एक्सपेरिमेंट के आउटकम होंगे उसके ऊपर प्रोबेबिलिटी अप्लाई करूंगा। तो हो सकता है कि मैं पोजीशन डिटेक्ट कर रहा था कि इसका एवरेज पोजीशन क्या है, तो मुझे इसका एवरेज पोजीशन कुछ x0 मिला, इसका एवरेज पोजीशन कुछ x1 मिला, इसका एवरेज पोजीशन कुछ x2 मिला, इसका एवरेज पोजीशन कुछ x3 मिला, ओके? और ऐसे बहुत सारे सिस्टम है मेरे, ठीक है? तो उसमें से मैं देखूंगा कि मैक्सिमम टाइम्स मेरा पोजीशन क्या आ रहा है, एवरेज पोजीशन क्या आ रहा है, ओके? और सपोज कि वो मैक्सिमम टाइम मेरा एवरेज पोजीशन x0 आ रहा था, तो मैं बोलूंगा कि अगर मेरे ऐसे आइडेंटिकल सिस्टम है तो उसका एवरेज पोजीशन x0 रहेगा, राइट? इसका मतलब ऐसा है क्या कि इस सिस्टम का भी जब मैं मेजरमेंट लूंगा तो हर बार मुझे x0 मिलेगा? नहीं, जरूरी नहीं है। यहाँ पे मुझे x1 मिला है, यहाँ पे मुझे x2 मिला है, यहाँ पे x3 मिला है, मगर मैक्सिमम सिस्टम, अगर मेरे पास 10^23 सिस्टम्स थी तो उनमें से 10^21 सिस्टम ने मुझे क्या पोजीशन दिया था, x0। सो अगर मैं 10^21 टाइम्स अगर एक्सपेरिमेंट करूंगा तो मुझे x0 मिलेगा, x1 जो है शायद मुझे 100 टाइम्स ही मिले, x2 है शायद मुझे 50 टाइम्स ही मिले, x3 है वो शायद मुझे 10 टाइम्स ही मिले। नाउ कंपेयर टू 10^21, दिस इज अ वेरी लार्ज नंबर, 100 इज वेरी स्मॉल नंबर, निग्लिजिबल नंबर है, 50 इज इवन निग्लिजिबल, 10 तो बहुत ही कम, मतलब ज्यादा निग्लिजिबल है। यू आर गेटिंग माई पॉइंट? सो सिंस दिस नंबर इज वेरी वेरी लार्ज, हम बोलेंगे कि x0, अगर मैं एक्सपेरिमेंट करूंगा तो मुझे x0 ही मिलेगा मैक्सिमम टाइम, राइट? सो ए ऑकर होने की मेरी प्रोबेबिलिटी ज्यादा है, राइट?
सो जिसका प्रोबेबिलिटी ज्यादा होगा वो मेरी सिस्टम का स्टेट रहेगा, इक्विलिब्रियम स्टेट रहेगा, ऐसा हम बोलेंगे। मैंने बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मतलब स्टेटमेंट किया है, मैंने स्टेटमेंट किया है कि जिसका प्रोबेबिलिटी ज्यादा होगा वो मेरे सिस्टम का इक्विलिब्रियम स्टेट रहेगा। और मैंने कुछ भी आपको एक्सप्लेन नहीं किया है अभी तक कि स्टेट्स क्या होती है, इक्विलिब्रियम क्या होता है और प्रोबेबिलिटी क्या होती है, कुछ भी एक्सप्लेन नहीं किया है। विदाउट एक्सप्लेनिंग मैंने एक स्टेटमेंट किया है, आई एम गोइंग टू एक्सप्लेन ईच एंड एवरी पार्ट, व्हाट इज प्रोबेबिलिटी, व्हाट इज इक्विलिब्रियम, व्हाट इज स्टेट। पर फॉर द टाइम बीइंग ये आपके दिमाग में बिठा लीजिए कि जिसका प्रोबेबिलिटी ज्यादा होगा वो मेरा इक्विलिब्रियम का स्टेट रहेगा। वी आर गोइंग टू डिस्कस इट अगेन एंड अगेन एंड अगेन, यही है, दिस इज द जिस्ट ऑफ स्टैटिस्टिकल मैकेनिक्स। हमें क्या करना है स्टैटिस्टिकल मैकेनिक्स में, हमें कुछ नहीं करना है, हमें सिर्फ प्रोबेबिलिटी को मैक्सिमाइज करना है। हाँ, जब हमारा प्रोबेबिलिटी मैक्सिमाइज हो जाएगा, जिस स्टेट के लिए हमारा प्रोबेबिलिटी मैक्सिमाइज हो रहा है वो हमारा इक्विलिब्रियम स्टेट है। और फिर उसके बाद में हमें पता है कि हर एक पार्टिकल का उस ये स्टेट रहेगा और हम उसका कैलकुलेशंस कर सकते हैं। सो वी आर गोइंग टू लुक इनटू दैट इन मोर डिटेल। मैंने आपको एक सवाल पूछा एंड द क्वेश्चन इज समथिंग लाइक दिस, व्हाट इज द प्रोबेबिलिटी दैट यू आर हैविंग अ लेक्चर using Google Meet now, इसका probability क्या होगा? तो क्या बोलेंगे आप? आप कर रहे हो ना? तो probability कितना हो गया फिर? Yes, probability is one. So maximum probability जब वो हमें पता है कि वो वहां पे है तो उसका probability one होता है, कि वो 100% होने वाला ही है, ऐसी अगर चीज है तो उसका प्रोबेबिलिटी वन होता है। सो दिस इज द मैक्सिमम प्रोबेबिलिटी, सो द मैक्सिमम वैल्यू ऑफ प्रोबेबिलिटी इज वन। और अगर मैंने ये सवाल पूछा कि व्हाट इज द प्रोबेबिलिटी दैट यू आर वॉचिंग अ मूवी नाउ, तो प्रोबेबिलिटी क्या होगा? अभी ऐसा मत बोलो कि जीरो होगा, मुझे पता है कि कुछ लोग कर भी सकते हैं ऐसा, राइट? मगर हम कंसीडर करते हैं कि कोई नहीं, सब मेरा बहुत ही रिलीजियसली मेरा लेक्चर को फॉलो कर रहे हैं, रिलीजियसली मेरे लेक्चर को देख रहे हैं, सो कोई मूवी नहीं देख रहा है, तो क्या प्रोबेबिलिटी हो जाएगा? जीरो। ओके, सो दिस इज द मिनिमम वैल्यू ऑफ प्रोबेबिलिटी। सो अगर आपको 100% पता है कि ये चीज होने वाली नहीं है तो उसका प्रोबेबिलिटी जीरो हो जाता है। सो इफ यू नो दैट सम पर्टिकुलर थिंग्स आर नॉट गोइंग टू हैपन द प्रोबेबिलिटी बिकम्स जीरो, एंड इफ यू नो दैट अ पर्टिकुलर थिंग इज गोइंग टू हैपन 100% गोइंग टू हैपन द प्रोबेबिलिटी इज वन। सो द प्रोबेबिलिटी वैल्यू इज बिटवीन जीरो एंड वन, राइट? ये आप एक दिमाग में बिठा दीजिए कि इससे ज्यादा नहीं होगा। हाँ, इफ यू आर गोइंग टू रिप्रेजेंट देम इन परसेंटेज देन द मैक्सिमम वैल्यू ऑफ प्रोबेबिलिटी इज 100% एंड 0% इन बिटवीन दिस टू वैल्यूज। सो नाउ लेट्स सी व्हाट आई मीन बाय प्रोबेबिलिटी, हाउ टू कैलकुलेट प्रोबेबिलिटी, राइट? सो फॉर दैट आई नीड समथिंग, सम कंसेप्ट। सो प्रोबेबिलिटी कैलकुलेट करने के लिए आपको कैलकुलेट करना पड़ता है कि अगर मुझे कुछ करना है, कुछ चीज करनी है, तो व्हाट आर द मैक्सिमम वेज इन विच अ थिंग कैन बी डन, उसको मैं ए बोलता हूं। ओके, और मुझे प्रोबेबिलिटी फाइंड आउट करनी है कि एक पर्टिकुलर इवेंट होने की, और दूसरी चीज मुझे लगेंगी what are the ways in which a desired thing can be done। ये आपको अभी बिजार लग रहा होगा, but it will make sense in a minute, don't worry about it, right? So मुझे ये दो चीजें चाहिए। मुझे क्या चाहिए कि कोई भी चीज करने के मैक्सिमम वेज कितने हैं, और मुझे जो चीज चाहिए वो अचीव करने के वेज कितने हैं। देन द प्रोबेबिलिटी
will be equal to B by A. Right? So let's take an example. Now suppose मेरे पास एक डायस है. डायस पता है सबको? Okay. अगर डायस पता नहीं है तो कार्ड्स पता होंगे सबको. कार्ड्स है मेरे पास. Okay. तो कितने कार्ड्स होते हैं टोटल? 52 कार्ड्स होते हैं मेरे पास. ओके. और मैं क्या कर रहा हूं कि इनमें से सिर्फ एक कार्ड निकाल रहा हूं. वन कार्ड. सो कितने वेज है कि जिसमें से मैं एक कार्ड निकाल सकता हूं? कितने वेज में मैं एक कार्ड 52 में से निकाल सकता हूं? 52. पहले बार में स्पेड का एस निकालूंगा, दूसरी बार स्पेड का ए निकाल सकता हूं, टू निकाल सकता हूं. सो 52 कार्ड है तो मेरे पास 52 वेज है. सो हाँ, टोटल नंबर ऑफ वेज ऑफ ड्रॉइंग वन कार्ड इज 52, राइट? और मुझे क्या करना है, मुझे फाइंड आउट करना है प्रोबेबिलिटी ऑफ गेटिंग अ एस. व्हाट इज द प्रोबेबिलिटी ऑफ गेटिंग अ एस? नान, इट्स नॉट वन, एज बोल रहा हूं मैं. मैंने बोला है क्या? मुझे सिर्फ वेज चाहिए, मुझे रेशो मत बताओ. वेज ऑफ गेटिंग एस कितने है? सो मैंने कार्ड निकाला तो और एस रहा, ऐसा कितने बार हो सकता है? इस 52 टाइम में से यस ओनली 4 टाइम्स, क्योंकि मेरे पास 4 एस है तो 4 टाइम्स हो सकता है. So what is the probability of getting a S? 4 divided by 52. Right? This is the probability of getting a S. I can again ask a similar question. What is the probability of getting a heart card? So कितने वेज है जिसमें मैं हार्ट्स का कार्ड निकाल सकता हूं? 4 वे कैसे क्या है? 13 वेज, क्योंकि 13 कार्ड्स होते हैं मेरे पास, राइट? सो 13 वेज है. सो द प्रोबेबिलिटी विल बी 13 by 52. ओके ओके. सो सपोज आई एम टॉसिंग अभी वो हेड एंड टेल का लेते हैं. मैंने एक टॉस किया. So, what are the different ways in which I can toss a coin? Maximum ways? कितने ways है? अगर मैंने toss किया तो head आ सकता है या tail आ सकता है, तो 2 ways है. और मैंने coin को toss किया और मुझे head मिला, ऐसा कितने बार हो सकता है 2 में से? One. So, the probability of getting a head is 1/2. So, आपको क्या करना है? If you look at over here carefully, आपको ये दो चीजें पता होनी चाहिए कि मेरे पास total ways of doing a thing कितने हैं, right? ये पहली चीज होनी चाहिए. और दूसरी चीज होनी चाहिए कि वो particular event करने के ways कितने हैं. For example, एक कार्ड अगर मुझे निकालना है तो मैं कितने ways में निकाल सकता हूँ, ये आपको calculate करना आना चाहिए. और अगर मुझे एक particular event चाहिए तो वो event करने के ways कितने हैं वो मुझे चाहिए, करेक्ट? सो ये दो चीजें आपको होनी चाहिए, पता होनी चाहिए. सो क्या इंपॉर्टेंट है प्रोबेबिलिटी काउंट करने के लिए? जो हम फर्स्ट स्टैंडर्ड से करते आ रहे हैं वही इंपॉर्टेंट है. क्या करते आए हैं हम फर्स्ट स्टैंडर्ड से? काउंट नंबर ऑफ मार्बल्स, काउंटिंग. सो यू नीड टू नो हाउ टू काउंट. बट अभी प्रॉब्लम शुरू होता है. प्रॉब्लम कैसे शुरू होता है मैं बताता हूं. कि सपोज कि मेरे पास जो है, मेरे पास टू पैंट्स है, दो पैंट्स है मेरे पास. गरीब आदमी हूं मैं, बहुत बेचारा, ज्यादा पैसे नहीं है मेरे पास. दो ही पैंट्स है मेरे पास और 3 शर्ट्स है, राइट? अभी मुझे कैलकुलेट करना है what are the different ways I can wear a different shirts
and pants without repeating. इजी है ना, काउंटिंग तो इजी था. सिक्स है. कैसे कैलकुलेट किया आपने ये? यू जस्ट मल्टीप्लाइड दीज नंबर्स, राइट? सो बेसिकली इफ आई वॉन्ट टू शो इट्स, आई कैन शो इट समथिंग लाइक दिस, कि ये मेरा फर्स्ट पैंट था, ये मेरा सेकंड पैंट है. विथ दिस पर्टिकुलर पैंट आई कैन यूज इट थ्री शर्ट्स. So shirt number 1, shirt number 2, shirt number 3. And with the second pant also, without repeating, I can use one shirt, second shirt and third shirt. So total number of ways kitne ho gaye? This is 1, 2, 3, 4, 5, 6. Right? Okay. This is what is known as counting principle. So what counting principle states that if I am doing two things, let's say I am doing a thing A and I can do this A in M ways, and I am doing B, thing B, and I am doing this thing B in N ways, then in order I can do A and B, I am using AND, A and B in M into N ways. Right? It's as simple as that. समझ में आ गया ये आपको? अभी ये समझ में आ गया तो let me ask you another questions. कि मेरे पास अभी ठीक है, तो यहाँ पे क्या कर रहा हूँ कि मैं repetition allowed नहीं है, right? जब repetition allowed नहीं है, that time it will be m into n. और we are going to use this particular principle basically. So, मेरे पास अभी क्या है कि मेरे पास थ्री कॉइन्स है. आई हैव थ्री कॉइन्स एंड आई एम टॉसिंग देम दिस कॉइन्स. हाउ मेनी डिफरेंट कॉम्बिनेशन आई कैन गेट? सो देर आर टू वेज आई कैन डू समथिंग लाइक दिस, कि दिस इज कॉइन नंबर 1, कॉइन नंबर 2, कॉइन नंबर 3. I can say that okay, all the coins will be head. ये मेरा एक possibility है. दूसरा possibility क्या है कि एक coin tail होगा. So ये last वाला होगा tail, या फिर middle वाला tail होगा, या फिर first वाला tail होगा, right? हाँ होगा ना, ऐसा ही हो सकता है ना. This is different event. This is different event. This is different event. हाँ क्या problem है बताइए, बोलिए आप. Is it clear? So, मेरे पास तीन कॉइन है, एक कॉइन फ्लिप किया है तो हो सकता है कि वो हेड आएगा, दूसरा कॉइन फ्लिप किया हो सकता है हेड आएगा, तीसरा कॉइन फ्लिप किया हो सकता है हेड आएगा, करेक्ट? देन नेक्स्ट टाइम जब मैं फ्लिप करूंगा, पहला कॉइन फ्लिप किया मुझे हेड मिला, दूसरा कॉइन फ्लिप किया मुझे हेड मिला, तीसरा कॉइन फ्लिप किया मुझे टेल मिला, राइट? सो मैं यहां पे क्या बोल रहा हूं कि जो ऑर्डर है, ऑर्डर इज इंपॉर्टेंट. I am not neglecting order. Which coin is giving tail, first, second or third, that is important to me. I am not neglecting the order. So when the order is important, that time this combination I am telling you. Okay. So the second time, next time kya honga? Next time will something like this may happen. I can get head, tail and tail, or I can get tail, head and tail. Or I can get tail, tail and head, right? Again, when I next time I do, all could be tails only. Okay, so how many ways are there? 8 ways. And how you can tell me that there are 8 ways using this, using counting principle? How can you tell me there are 8 ways using counting principle without doing this particular thing? So it's very simple. What I'm going to do, since I have 3 coins, I'm going to devise 3 slots. So this slot is for first coin. So how many ways in which I can toss the first coin?
either it can have head or it can have tail. So there are two ways. Correct? How many ways in which I can toss second coin? Again, two ways. And how many ways in which I can toss the third coin? In two ways. Correct? So, see, konsa simple hai? Doing something like this or counting principle? Counting principle, exactly. But remember, yahan pe order is important. I am not neglecting the order. Order is very important. So let's take another example. Now suppose repetition is allowed and order is important. Order is also important. And I have 1, 2, 3, 4 and 5. These are the numbers. And I want to create a 3-digit number. How many ways in which I can create this 3-digit number? So this plus jo mera unity place hai, this unity place, how many ways in which I can fill up this unity place? I can put 1 over here, I can put 2 over here, I can put 3 over here, I can put 4 here, I can put 5 here. So there are 5 ways. Okay, so there are 5 ways over here. How many ways in which I can fill up this 10th place? I can put 1, repetition allowed hai. I can put 2, repetition allowed hai. I can put 3, I can put 4, or I can put 5. So there are again 5 ways. And how many ways in which I can fill this 100th place? Again 5. So the number of ways in which I can do this is 5 cube. Right? You understood this particular thing? So when repetition is allowed and order is also important, and if you have n particles and you want to represent them in n ways, n places, then the number of ways will be equal to n to the power small n. For example, let's take another example that time, and you are going to tell me the answer. Suppose I have these numbers a, b, c, d, e, f, g, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So I have these 7 letters and I want to create a 5-letter word. How many ways in which I can write this? So the word, even if it doesn't matter, even if the word doesn't make a sense, sirf mujhe wo combination karne hai unke. So how many ways are there? Seven to the power 5, yes, or anything else? Yes, everything is allowed. Repetition is allowed. Order is important. I have not imposed any condition up till now. Look at this example and solve. Yes, 7 to the power 7 to the power 5. All of you get this particular answer? 7 to the power 5. And this is when repetition is allowed and order is also important. Now what's going to happen when repetition is not allowed? So what's going to happen? So for that, let's take an example. Suppose I have this 1, 2, 3 and 4. These are the numbers that I have and I want to create a
a 3-digit number such that no number repeat. Now, how many ways are there of doing such a thing? On 100 plus only one number is possible. So two numbers are possible. I'm going to do this in a reverse order. So at 100 plus, I can place 1, 2, 3 or 4. So there are 4 possibilities over here. Right? At 10th place, इसमें से एक नंबर आ गया है तो वो नंबर दैट नंबर आई कैन नॉट पुट सो देर आर ओनली थ्री पॉसिबिलिटीज सपोज इफ आई पुट वन ओवर हियर देन आई कैन पुट टू थ्री और फोर ओवर हियर सो देर आर ओनली थ्री पॉसिबिलिटीज एट टेंथ प्लेस सिमिलरली एट यूनिटी प्लेस देर आर ओनली टू पॉसिबिलिटीज यू आर गेटिंग माई पॉइंट सो दिस इज द नंबर ऑफ वेज इन विच आई कैन रिप्रेजेंट द नंबर. Now I am going to represent this in some legitimate format. So when repetition is not allowed in order to calculate such things, similarly when repetitions are allowed, what we have done? We have write something like this, n to the power n. Right? So when repetition is not allowed, that time it will be equal to n factorial divided by n minus n factorial. Right, and this is known as capital N P N permutation. So look at this particular example. I can write this as 4 factorial divided by 4 minus 3 factorial. Right, so this will be 4 into 2 into 3 into 1 divided by 1. 4 into 2 into 3. 4 into 2 into 3. Right, the same number I'm going to get. I'm not interested right now in the number, but the same sequence I'm going to get. Okay, so if repetition is not allowed, then you need to use what is known as permutation. Let's take another example on this permutation. The same example we are going to take. I have A, B, C, D, E, F, G, and I want to create a 4-digit. Sorry, 1, 2, 3, 4, 4-letter word, but repetition is not allowed. How many ways are there of achieving this? Yes. So at this particular place, I can place all any one of seven number. So there are 7 possibilities over here. There are 6 possibilities over here. There are 5 possibilities over here. 4 possibilities over here. So that would be 7 into 6 into 5 into 4. In terms of this n p n, I can write n factorial divided by n minus n factorial. So this will give me 7. N is the total number of available. Kitne the mere paas 7 available the. 7 divided by 7 minus kitne fill up karne hai 4 factorial. So that would give me 7 into 6 into 5 into 4. Into 3 factorial divided by 7 minus 4 is 3, 3 factorial. Correct? Barabar hai? Now you will do this. You will do this on your own. The next thing. Now suppose I have 100 pairs of shoes. I'm very rich person, you know. So I have 100 pairs of shoes. How many ways are there I can wear
different shoes in a week. How will you solve this? What is capital N over here? 100. Yes, 100. And small n? 7. Number of days. Number of days in a week. 7. So now you can do this. So what will be the answer? The sequence. Tell me the sequence. 100 into something into something. Kya? Yes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 198, 97, 96, 94 भी रहेगा. So these are the different ways. Look at these numbers. Even मेरे पास 100, even though I have only 100 shoes, the number of combination is very very large. Now imagine if I have 10 to the power 23. Different ways or the particles, then, and I want to arrange them in some energy levels, how many different ways will be there? It's a huge number itself, correct? So let's do that. Let's see what's going to happen. Suppose I have 10 to the power 23 particles and I want to fill this energy level, only one energy level. But the condition is that this particular energy level can accommodate only 10 particles. How many different ways in which I can fill a given energy level out of this 10 to the power 23 particle by 10 particles? Yes. So what is capital N over here? 10 to the power 23. And what is small n? 10. So what are the different ways? The different ways will be equal to 10 to the power 23 factorial divided by 10 factorial, right? So this would be of the order of 10 to the power 23. Kyunki ye 10 to the power 23 minus 10 will be of the same order, 10 to the power 23, right? So there are 10 to the power 23 different ways in which I can accommodate these things, approximately, right? Now let's see what's going to happen when order is not important. नाही करू शकत आपण, निग्लेक्ट नाही करू शकत. दॅट 10 वी कॅनॉट निग्लेक्ट बिकॉज 10 टू द पॉवर 23, इन्स्टेड ऑफ 10 टू द पॉवर 23, लेट सपोज की आय हॅव समथिंग लाईक दिस 1, 2, 3, 4, 5. This is my capital N, and small n again is equal to 10, right? So what will be n minus n small n? N minus small n, something like this. Or one more 9, na? Yes. Right? And now what you are going to get? You are going to get 10,000 factorial divided by 0 factorial. So this is not going to cancel each other out. So that's why I said ki approximately 10 to the power 23. We have discussed that when order is important. Now what is going to happen when
order is not important, what is going to happen? Okay, so for that, let's suppose I'm tossing three coins. Simple example. So, and I want to find out what is the probability I get one ten, or what is the ways, not probability, ways in which I get one tail. Ek hi tail mujhe milenga, baki ki nahi milenge. So if I write it in the symbolic form, so this is first coin, second coin, third coin. First, second, this is what we have written last time as well. So there are 8 different ways in which I can toss a coin, but now I am not worried about individual order, whether the first is head or second is head or third is head. I am not worried about it. What I am worried about is ki out of these three, one is tail. So this whole thing I am going to count as one. Similarly, this whole thing I am going to count as one, because now the order is not important. Correct? So instead of 8 ways, what I'm going to get? I'm going to get only 4 ways. Correct? This is the one way, this is another way, this is another way, and this is another way. There are only 4 ways. Because order is not important. If order is important, then there are 8 ways. Right? So when order was important, I write something like this: n factorial into n minus small n factorial, and we call it as capital N P N, right? This is called as permutation. And in permutation, order is important and repetition is not allowed. Over here, you can calculate this particular thing. When the order is not important, that time we need to write this by using a formula known as combination formula, and that is equal to n factorial into capital N minus n factorial. So this is called as combination. So I'm going to explain it using some another example. Ye jahan pe jo example diya hai wo sirf ye explain karne ke liye ki order important nahi hai. We cannot use this formula over here because it is getting repeated. Okay, so this is known as combination. For permutation, we have this permutation. The formula that we are going to use is n factorial divided by n minus n factorial. This is permutation. And in combination, the formula is little bit different: n factorial divided by n factorial into capital N minus small n factorial. This is combination. Here order is important. Here, order is not important.